यहाँ सीएम भूपेश बघेल अंतर्राष्ट्रीय क्रेता विक्रेता सम्मेलन का शुभारंभ करने जा रहे हैं। सम्मेलन में जापान, पोलैंड, जर्मनी, सिंगापुर सहित अन्य देशों के प्रतिनिधि पहुंचे हैं। राजधानी रायपुर के जी रोड स्थित होटल सयाजी में अंतर्राष्ट्रीय क्रेता विक्रेता सम्मेलन का शुभारंभ करने के साथ ही सीएम छत्तीसगढ़ उत्पाद ब्रांड का विमोचन करेंगे। कार्यक्रम में कृषि मंत्री रविन्द्र चौबे और ग्रामोद्योग मंत्री गुरु रुद्र कुमार भी उपस्थित हैं। बहरीन, ओमान, जापान, संयुक्त अरब अमीरात, दक्षिण अफ्रीका, नेपाल, पोलैंड, जर्मनी, बांग्लादेश, सिंगापुर सहित अन्य देशों के प्रतिनिधि क्रेता सम्मेलन में भाग लेने के लिए रायपुर पहुंचे हैं। छत्तीसगढ़ के कृषि उपज, वनोपज, हैंडलूम, कोसा इत्यादि उत्पादों के अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय स्तर पर प्रोत्साहन और विक्रय को बढ़ावा देने के लिए 20 से लेकर 22 सितंबर तक अंतर्राष्ट्रीय क्रेता सम्मेलन का आयोजन किया जा रहा है। छत्तीसगढ़ में उपलब्ध विशेष गुणों से भरपूर फसलों, अनाज, दलहन, तिलहन, वनोपज, साग सब्जी तथा हैंडलूम कोसा सिल्क जैसे उत्पादों का राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर व्यापार को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से छत्तीसगढ़ राज्य कृषि उपज मंडी द्वारा यह आयोजन किया जा रहा है। Ladies and gentlemen, I am my position by the stage of the International Buyers and Donors Hill and request them to address the gathering. But I'm told that you are Mr. Ajit Kumar from Poland, a much round person in the audience, of course. I think everyone can be a little more generous in their class, right? Thank you very much. I will not take much of your time. We will enjoy something else. Thank you.
नमस्कार मैडम जी, मेरे नाम मिस छतरी बताया लेकिन मैं मिस प्रसाद सिंह हूँ। धन्यवाद मैडम। ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑनरेबल मिनिस्टर ऑफ एग्रीकल्चर चीफ सेक्रेटरी ऑफ एग्रीकल्चर मैनेजिंग डायरेक्टर ऑफ द बोर्ड मेंबर मंडी बोर्ड ऑल डिस्ट्रिक्ट इंटरनेशनल डेलीगेट पार्टिसिपेटिंग नेशनल डेलीगेट हाई लेवल गवर्नमेंट ऑफिसर ऑफ छत्तीसगढ़ लेडीज एंड जेंटलमैन इट इज माय प्लेजर टू बी हैव द लीड ऑफ द डेलीगेट फ्रॉम योर नेबरिंग कंट्री ऑफ द फेडरल रिपब्लिक ऑफ नेपाल आवर डेलीगेशन इज द कंप्राइज ऑफ आवर DJC or head of inter-union of the business plan. This is highly encouraged by the witnessing the effort of and initiation made by Chhattisgarh government for promoting direct market of the agriculture produce that like it to promote the life of the farmer and year of their possibility thanks to the money board of the providing this opportunity. Let me express the fact that Nepal agriculture is very much similar to that of the state of so we have a big potential of the cross-border trade of our produce. We see many of the agro products from here can be imported to our country and at the same time some high achieved agro products can be sent here which after some level to processing can be marketed in the international market. We wish to promote this value chain and this will be like which the respected farmer of the Chhattisgarh and get both of dedicated thanks to the organizer for the thanks all of you. Dhanyavaad, namaskar. Honorable Chief Minister, Honorable Agriculture Minister, Chief Secretary, Principal Secretary, Government officials, delegates from other countries, and then my delegates from within the country and my friends. I am really honored to be here today, and I should congratulate the government of Chhattisgarh and people of Chhattisgarh for promoting their own brand, produce of Chhattisgarh, which is a very novel idea. Today, without branding, nothing can be sold in the world. This is most important. That to a government doing this kind of branding is really laudable.
organizations here in the pursuit of achieving 5 billion economy. We need to have tremendous amount of turnover. Agriculture, of course, is not an industry to make some produce and sell in the market. Agriculture is a boon. That is, product produce is produced by itself with the struggle, expense of farmers and the efforts of government. And that is the best source for making huge turnover to be able to generate a lot of revenues and then thereby achieving this kind of target. So agriculture is the major, I can say, the only, suitable avenue for the country like India, which can solidly contribute in achieving this kind of target, 5 trillion economy in future. So agriculture is so crucial for food, and everyone, human beings and animals, come to existence with the same anatomy and physiology. 10% is genetic and 90% is lifestyle, which is majorly controlled by food. So food has become most exciting and interesting segment of the world today. And then the new development, then new innovation and new lifestyle brought in the nutrition and the importance of nutrition for the well-being of wellness of human beings. So nutrition is overall food. So today, the man was saying, unspoiled state. I wish, I pray, the state should continue as unspoiled, because organic foods are the virgin foods are grown only in unspoiled land. And this state is really blessed to have that kind of unspoiled land where they grow multiple kinds of fruits, vegetables, millet, grain, that can be done. With this, I thank you. I lived in Oman for the last 75 years. I'm an entrepreneur there. We, in the guidelines, we have a dairy company also, and we imported a lot of commodities, including soybean, this kind of stuff for the feed industry and animal food industry. Gulf countries don't have much raw materials there. So, and then we used to have a dairy product manufacturing factory. And recently, along with my son, we relocated in India, and then we are developing a food park in Hyderabad, where we manufacture whey protein isolate, and then in the Thailand, food supplements also. For our nutrition products, we require a lot of organic fruits, vegetables, and that kind of stuff. And then also we would like to source from this state. And the fruits, when I have gone to the catalog, I found very interesting, very unique products, very unique producers from this state, like palm, then mau, can possibly replace the sweeteners like sugar, and then the red fruit, the fruit inside contains itself is a big nutrition. I can sell hundreds of tons of that, being dried and all that. So with this, and I wish, and I just want to tell my colleague Dr. Jairam was here, is here, and he is behind it. He was mentioning when we saw the shape of the state, it's like Seahorse, this is my fortune and luck to the state. So I wish our honorable Chief Minister will bring back a fortune to the state. And then I thank you and all, like honorable Chief Minister, Education Minister, Principal Secretary, and then Mr. Venkat, particularly who helped us in
lot. Thank you very much, and I wish all the best to the JP. Thank you very much. And I am signing today to MOU for the village, for the USA, and then around 30,000 for broken rights for the for my day honor. Thank you very much. Thank you very much, sir. Ladies and gentlemen, it is now my honor to request Sheila Insolvage, the Honourable Minister of Agriculture, Governor of Chhattisgarh, to share his valuable words for this evening also. And we have a round of applause, huge round of applause. Thank you, Sheila. Thank you, Sheila. Thank you, Sheila. Thank you, Sheila. बहुत ही सम्मानीय मुख्यमंत्री जी, जिनकी प्रेरणा से हमारे अपने छत्तीसगढ़ में पहली बार अंतर्राष्ट्रीय मीट का आयोजन किया जा रहा है और किसानों के लिए क्रेता बाहर के अंतर्राष्ट्रीय देशों से यहाँ उपस्थित है। हम सबका सौभाग्य है आदरणीय भूपेश बघेल जी, मंच में उपस्थित माननीय मुख्य सचिव महोदय, विदेश से आए हुए सभी अतिथिगण, बड़ी कंपनियों से आए हुए प्रतिनिधिगण, यहाँ उपस्थित हमारे विक्रेता के रूप में सारे किसान भाइयों, उपस्थित सभी दोस्तों, पत्रकार मित्रों, पहली बार छत्तीसगढ़ में एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के द्वारा हमारे मंडी बोर्ड के सहयोग से यह अंतर्राष्ट्रीय क्रेता और विक्रेता सम्मेलन का आयोजन किया गया है। सौभाग्य ये माननीय मुख्यमंत्री जी की ये चाहत है कि छत्तीसगढ़ के किसानों को बाजार मिले, मूल्य मिले और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे हमारे उत्पाद का ब्रांडिंग हो, उनकी कीमत उनको मिल पाए, इसलिए आयोजन का ये हम लोगों ने आयोजन किया है। और आज आयोजन की सफलता इस सभागार में उपस्थित राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय प्रतिनिधियों की उपस्थिति से ये साबित हो रहा है कि छत्तीसगढ़ सरकार का ये प्रयास, माननीय मुख्यमंत्री जी का ये प्रयास बेहद सार्थक दिखने जा रहा है आने वाले समय में छत्तीसगढ़ के विकास। अभी शुरुआत में जिस सूत्रवाक गर्भो नया छत्तीसगढ़ आपके सामने प्रदर्शित किया गया, डॉक्यूमेंट्री के माध्यम से बताया गया, और ये कल्पना छत्तीसगढ़ की है कि अगर छत्तीसगढ़ के किसानों को उनके उत्पाद में तकनीकी सहायता मिल सके, उनके उत्पाद को बाजार मिल सके, उनके उत्पाद को मूल्य मिल सके और उसके इंटरनेशनल लेवल पे उसकी ब्रांडिंग हो सके, मैं समझता हूँ हिंदुस्तान के सबसे समृद्ध राज्यों में हमारा अपना छत्तीसगढ़ होगा, सबसे प्रधान राज्यों में हमारा अपना छत्तीसगढ़ होगा। आदरणीय दोस्तों, छत्तीसगढ़ को धान की कटोरा के नाम से जाना जाता है। हमारे छत्तीसगढ़ के यूनिवर्सिटीज में 23-24 हजार जन्म प्राप्त धान के प्रकार यहाँ मौजूद है, अनेक सुगंधित धान की किस्में यहाँ मौजूद है। यहाँ के हरा चावल, यहाँ का लाल चावल, यहाँ का काला चावल, यहाँ का सुगंधित चावल, यहाँ का देव भोग का चावल, यहाँ का विष्णु भोग का चावल, और हम लोग ईमान के चलते हैं आज अंतर्राष्ट्रीय स्तर के क्रेता यहाँ मौजूद है। इन सारे चावल की जो खुशबू है, छत्तीसगढ़ की चावल की खुशबू जो हमने छत्तीसगढ़ में हमने केवल उसको उत्पाद के रूप में रखा था, और अंतर्राष्ट्रीय बाजार में अगर ये खुशबू जाएगा तो निश्चित रूप से हमारे किसानों के सामने एक बहुत अच्छा अवसर उपलब्ध होगा। हमारे यूनिवर्सिटी के द्वारा जो उत्पादित छत्तीसगढ़ जिंक राइस है, जो छत्तीसगढ़ में ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाली शुगर की बैलेंस धान की जो किस्में है, यूनिवर्सिटी के द्वारा उत्पाद हुआ है, और हम लोग मान के चलते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में इसकी कीमत भी मिलेगी और इसका उपयोग भी मिलेगा। छत्तीसगढ़ में इसके अलावा भी हम लोगों ने योजनाएं बनाई हुई है। ऑर्गेनिक फार्मिंग के बारे में चर्चा होती है, माननीय मुख्यमंत्री जी ने नया सूत्रवाक छत्तीसगढ़ में दिया हुआ है, नरवा गरवा घुरवा बारी, छत्तीसगढ़ के चार किनारे, और उसी को ले
लेकर के, क्योंकि छत्तीसगढ़ 42% फॉरेस्ट एरिया में है और जिस ऑर्गेनिक फार्मिंग की हम लोग बात करते हैं स्वाभाविक तो रूप से भी और नेचुरल रूप से भी हमारे 43% भूभाग में उसी प्रकार की खेती होती है। इसलिए हम लोग ये मान के चलते हैं जिस धान की जिस चावल की सुगंध के बारे में हम लोग चर्चा करते हैं उसको नेचुरल रूप से छत्तीसगढ़ के किसान पैदा करते हैं। अभी माननीय मुख्यमंत्री जी ने विजिट किया, हमारे अंतर्राष्ट्रीय विक्रेता आए हुए हैं कंपनी के, उनके साथ हमारे यहाँ के फार्मर्स की मीटिंग होगी, यहाँ की कोदो, यहाँ की कुटकी, यहाँ की रागी, यहाँ की यहाँ का सावा, ये औषधीय गुणों से युक्त ऐसी फसलें हैं जिसकी अंतर्राष्ट्रीय बाजार में मांग भी बहुत है और हमारे छत्तीसगढ़ के किसान उसको उत्पादन भी खूब कर रहे हैं। लेकिन आज एक ऐसा प्लेटफॉर्म जिसमें किसानों से सीधी चर्चा हमारे क्रेता और विक्रेताओं की होगी, एक टेबल पे चर्चा होगी, हमारे मंडी बोर्ड की मध्यस्थता में, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के मध्यस्थता में एमओयू होंगे और हम ऐसा उम्मीद करके चलते हैं आने वाले समय में जो इसका उत्पाद है, ये जो प्रोड्यूस है वो छत्तीसगढ़ के जंगलों से निकालकर जहाँ आदि अंचलों से निकालकर जब अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में जाएंगे तो निश्चित रूप से छत्तीसगढ़ का नाम होगा। आदरणीय दोस्तों, हमारे यहाँ फ्रूट्स की भी और सारी वेराइटीज है, यहाँ का ड्रैगन फ्रूट, यहाँ का अमरूद, यहाँ का एप्पल पोस्ट, यहाँ एप्पल बेल, यहाँ के बहुत सारे किसानों ने खूब प्रकार की उसमें रुचि ली है, बेल पैमाने पर व्यापक मात्रा में उसका उत्पादन भी हो रहा है। अभी जब विजिट हो रहा था माननीय मुख्यमंत्री जी का, यहाँ के सीताफल और यहाँ के अन्य जो उत्पाद है जिसकी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे बहुत मांग है, बहुत सारे आजकल आइसक्रीम बनाने वाली जो कंपनियां है जो केमिकल डाल करके कलरफुल उसको बनाया जाता है, लेकिन छत्तीसगढ़ में ऐसे ऐसे उत्पाद है जिसका उपयोग करके अंतर्राष्ट्रीय बाजार में केमिकल की मात्रा को घटाया जाए और ऑर्गेनिक दृष्टि से जो ये प्रोड्यूस है उसका लाभ दिया जा सकता है। मुंडा का पता नहीं, अंग्रेजी नाम तो मुझे पता नहीं, लेकिन अभी तो महसूस किया जा रहा था एक ऐसा वृक्ष है जिसको सैडल भी कहते हैं, उसके बारे में जो बताया जाता है ट्रेडिशनल जिसकी वैल्यू सबसे ज्यादा माना जाता है, अभी कोई हमारे वैज्ञानिक मित्र बता रहे थे इसमें दूध से भी ज्यादा प्रोटीन होता है, इसमें नींबू से भी ज्यादा, पता नहीं किस प्रकार से, लेकिन ऐसा माना जाता है उसकी पत्तियां, उसके फल, उसके चार, उसके सभी प्रकार से उपयोग किया जाता है और छत्तीसगढ़ में इसका उत्पाद सबसे ज्यादा होता है। तो हम लोग ऐसा मान के चलते हैं ये उत्पाद जब किसान आगे अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में जाएंगे उसी प्रकार से हमारा जो फॉरेस्ट का प्रोड्यूस है, माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस है, जहाँ के उत्पादन होने वाली शहद है उसकी उनकी जो वेजिटेबल है, चिकुर है, बेर है, साल है, बीज है, चिरौंजी है, गोंद है और लाख के उत्पाद जहाँ बहुत प्रचुर मात्रा है। छत्तीसगढ़ को वैसे भी नेचर में नैसर्गिक रूप से इतना संपदा युक्त बनाया हुआ है, ये सारे उत्पाद छत्तीसगढ़ में होते हैं, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि हम बहुत अंतर्राष्ट्रीय स्तर की कंपनियां और क्रेता यहाँ मौजूद है, छत्तीसगढ़ के उत्पादों को देखेंगे, किसानों से सीधी चर्चा करेंगे, हम सब लोग उसको सहयोग करना चाहते हैं और सरकार चाहती है, हमारे आदरणीय मुख्यमंत्री जी चाहते हैं यहाँ के किसानों को वाजिब मूल्य मिले, मिडिलमैन की भूमिका उससे हटा दी जाए, सीधा क्रेता से उनकी बात हो और जिस तरीके से फार्मिंग के सुझाव यहाँ दिए जाएंगे। लेकिन अभी थोड़े दिन पहले माननीय मुख्यमंत्री जी ने केंद्रीय विमानन मंत्री से मुलाकात की थी, छत्तीसगढ़ में कार्गो आने की बहुत जल्दी संभावना है, उसकी सहमति बन चुकी है, हम लोग चाहते हैं कि छत्तीसगढ़ में जो यहाँ के उत्पाद है यहीं से कंटेनर में भरे जाए, यहीं से कार्गो को उपलब्ध हो सके अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में, जैसा भी हमारे यूनियन और वन के आदरणीय मित्र यहाँ कह रहे थे, यहाँ के उत्पादों की फॉरेन में और विशेष रूप से गल्फ कंट्रीज में जितनी डिमांड है हमारे किसान सक्षम है। और मैं तो बधाई देता हूँ अपने डिपार्टमेंट के अधिकारियों को, मैडम प्रिंसिपल सेक्रेटरी और चीफ सेक्रेटरी साहब को, माननीय मुख्यमंत्री जी के उम्मीदों के अनुरूप आपने सफल आवेदन किया और हम चाहेंगे इसी आयोजन के बाद छत्तीसगढ़ में भविष्य में किसानों को अंतर्राष्ट्रीय बाजार मिले, उनकी कीमत मिले और आप सब उपस्थित हुए, मैं सभी
आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे को इस प्रकार के बाकी चलाने का भी करने कितना ज़्यादा पोटेंशियल है और साथ ही में आपके सहयोग के लिए यहाँ पर धन्यवाद करना चाहिए। और तो चलिए रुक रहे हैं, ब्रेक के लिए, चल लॉकिंग।